हेलो फ्रेंड, एक बार फिर आपका स्वागत है कंचन लाइफ लाइन चैनल पर। आज हम वीडियो पर टसिन DMR टैबलेट के बारे में बात करते हैं, लेकिन इससे पहले एक बार आपको याद दिलाऊं, अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी आप तक पहुँच सके। साथ ही दवा की जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो आइए हम टसिन DMR के बारे में बात करते हैं। यह टैबलेट एक कॉम्बिनेशन दवा है और इसका इस्तेमाल सूखी खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। यह एलर्जी के लक्षणों जैसे कि छींक, नाक बहना, आँखों से पानी आना, खुजली, सूजन और बंद नाक से राहत देता है। साथ ही यह बलगम को पतला और ढीला करता है, जिससे जमा हुआ कफ आसानी से बाहर निकल जाता है। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको किडनी या लीवर से संबंधित कोई बीमारी है तो आपको अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताना चाहिए ताकि वह उचित डोज दे सके। यह दवा लेते समय बहुत सारे फ्लूइड्स लेना फ़ायदेमंद है और गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहले डॉक्टर से सलाह ज़रूर लेनी चाहिए। इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट होते हैं जैसे डायरिया, पेट में दर्द, अपच या पेट खराब होना, उल्टी, पेट फूलना, सिर दर्द और पसीना आना जैसे दुष्प्रभाव हो सकते हैं और अधिकांश दुष्प्रभाव अस्थायी होते हैं और अपने आप ही समय पर सही हो जाते हैं। लेकिन अगर कोई भी साइड इफ़ेक्ट लगातार बना रहता है तो आप इस दवा को लेना बंद कर दें और डॉक्टर्स की सलाह ज़रूर लें। टसिन DMR टैबलेट 4 दवाओं का मिश्रण है। यह बलगम की चिपचिपाहट को कम करता है और श्वास नली से इसे बाहर निकालने में मदद करता है। साथ ही यह दवा एक एंटी एलर्जिक है जो एलर्जी के लक्षणों से राहत पहुंचाता है। हमेशा इस बात का ध्यान रखें, अपने डॉक्टर की सलाह अनुसार या लेबल पर निर्देशों के अनुसार ही यह दवा लें। खुराक को बढ़ाएं नहीं या निर्धारित अवधि से अधिक समय तक सेवन न करें और इसे लेते समय यदि कोई सुधार ना दिखे और 7 दिनों से अधिक खांसी हो तो अपने डॉक्टर से परामर्श जरूर करें। अगर आपको लंबे समय से खांसी है या आपको अस्थमा है या अस्थमा के गंभीर दौरे पड़ते हैं या यदि खांसी के साथ बुखार, दाने या लगातार सिर दर्द है तो अपने डॉक्टर से जल्द ही जल्द परामर्श करें।